आज की शाम 2017 की एक जबरदस्त शुरुआत बॉलीवुड के सारे सितारों और उनकी शानदार परफॉर्मेंसेस के साथ। मैं फॉरेनर नहीं हूँ, मैं फॉरेनारी हूँ। अगर रुस्तम भोजपुरी में बनती तो उसका टाइटल क्या होता? क्या? पति फौज मा लुगाई मौज मा। प्रियंका चोपड़ा यूएस में जाके भी अपने पास रखती है कंगी। करण सर, आपकी जेब में हाथ डालना चाहता हूँ, प्लीज आप खड़े हो जाएं। अरे बहुत डाल चुके तुम हर जगह हाथ। एक सेकंड सर, चेक किया जाए। डोंट स्टार्ट एंजॉयिंग। मेरे पॉकेट में रॉकेट है। एक सेकंड, ये रॉकेट बड़ा छोटा है। अमित जी, एटीएम की लाइन में खड़े होते तो क्या होता है? तो क्या होता है, वही लाइन बोलते। हम जहां खड़े हो जाते हैं लाइन वहीं से शुरू होती है। पीछे लगाओ। मैं हूं आपका होस्ट मनीष पॉल और मैं आप सबका स्वागत करता हूं टू द सैंसवी कलर स्टारस्ट अवार्ड्स पावर्ड बाय डाबर च्यवनप्राश। टुनाइट इट्स गोइंग टू बी एंटरटेनमेंट एज नेवर बिफोर वर्ल्ड वाइड। वेल, रिसर्च यहां पे हुई थी, उसके मुताबिक ना इंडियन ऑडियंस सबसे ज्यादा इन्वॉल्व फिल्म ऑडियंस होती है। अब भी वो फिल्म देखती है, वेल उनका पार्टिसिपेशन सिर्फ देखने तक नहीं होता बल्कि जोरदार रिएक्शन देने में भी होता है। अब मान लीजिए एक हीरो है, वो क्लिफ पे टंगा है। वेल वो तो टंगा है लेकिन ऑडियंस साइड से बोल रही होती है, भाई कूद जा। अगर लड़की को पटा रहा होता है तो ऑडियंस साइड से आवाज दे रही होती है, अरे काश हाँ कह दे यार। और आज की शाम जो है हमारी ऐसी ऑडियंस के नाम, उस ऑडियंस के लिए जिसने न सिर्फ फिल्मों को हिट या फ्लॉप बनाया बल्कि फिल्मों को अपनी जिंदगी का हिस्सा भी बनाया। तो ऐसी ऑडियंस के लिए एक बार तालियां होनी चाहिए। कम ऑन एवरीबॉडी। एंड नाउ इट्स माय प्लेजर टू इनवाइट ऑन स्टेज चीफ एग्जीक्यूटिव कलर्स के मिस्टर राज नायक एंड चेयरमैन एंड एमडी ऑफ स्टारडस्ट मिस्टर नारी हीरा। एक बार जोरदार तालियां लेंगे चेयरमैन। Right now, I would request Mr. Nari Hira sir to officially hand over the most awaited results to Mr. Raj Nayak. Sir, a few words will be brilliant. Please. Good evening, everyone. On behalf of Sansui Colors and Stardust, I would like to extend a very warm welcome to all our guests here this evening and to all our viewers in India and across the world for watching this telecast of Bollywood's biggest and most credible film award show.
It's that time of the year again when we come together to celebrate the new year and at the same time recognize excellence in the film industry for the year gone by. At Colors, it has been our constant endeavor to bring our viewers the best entertainment, be it daily shows, reality content, and larger than life events like this one. Hum Colors mein jab bhi kuch karte hain, dil khul ke karte hain. Aaj ki shaam bhi ek aisi rangili shaam hogi ki Bollywood ke sabse bade sitare aapke dil behlayenge. Aapka pyar aur mohabbat ne 2016 mein Colors ko Bharat ka sarvashreshth premium Hindi channel bana diya. Nagin, Shakti, Udaan, Shani, Sasural Simar ka, Kasam aur Swabhiman jaise shows TRP ke khel mein raj kar rahe hain. Hamari team hamesha innovation sochti hai. To is saal Big Boss ke ghar mein humne 50% contestants ko aam aadmi mein se chuna. Aapko bahut maza aa raha hoga kyunki ye season pehle se bhi zyada super hit ho gaya hai. Hamare desh mein is waqt Digital India ki bahut charcha ho rahi hai. Is spirit ko maddenazar rakhte hue hum le aa rahe hain ek aisa show jo pehli baar Hindustan mein live telecast kiya jayega aur ek app ke zariye aap television ke sath live interactions kar sakte hain. Aapke log on karne se aap apni tasveer TV par dekh sakoge aur ghar mein baithe baithe aap live voting ke zariye apne contestants ko aap ek hi jhatke mein haraya jita sakte hain. Ab ye bhi hoga. Is digital live reality singing show ke naam hai India's Rising Star. To isi waqt hamare is app ko download kijiye and be a part of India's digital entertainment revolution. I would like to take this opportunity and use this platform to thank all our producers, actors, advertisers, distribution partners, and finally, all of you, our viewers, for your support and for your affection. Finally, to Mr. Pradeep Dhoot, Mr. Nari Hira, and their respective teams, without whom this evening would not have been possible. Thank you. जाने से पहले मैं वादा करता हूँ, 2017 में हम आपके एंटरटेनमेंट चैनल कलर्स को और रंगीला बनाएंगे. Lots of love. Have a wonderful new year and God bless. Thank you so much. Thank you, gentlemen. Stardust World की लार्जेस्ट पढ़ी जाने वाली फिल्म मैगजीन्स में से एक है. इस मैगजीन को इंडियंस पूरी दुनिया में बेहद पसंद करते हैं. Over the last 4.5 decades, it has been capturing the magic of Bollywood stars through its glossy pages. Today, with its print and online editions, it's the last word on Bollywood news. And I hope कि आज की शाम आप सब Sansui Colour Stardust Awards powered by Dabur Chyawanprash में खूब एंजॉय करेंगे. So let's kickstart the award ceremony. अपनी आलिया ऐसे जैसे जगह उसने पा लिया हमने आते ही शो को खा लिया और कहा क्या जाए अरे नाचे हम तो हिले ये पब्लिक कॉम्प्लेक्स दे दे तू भर दिख पॉपुलर हो या हो क्रिटिक हम तो सब पे चढ़ जाए लेकिन टंकी कहाँ है अरे उसको लग गई अरे कैसे लग गई खाता पुश कर दिया पुल पुल आहा पुल पुल्लू कहीं का ये भी आड़ी आज करेंगे चुल स्टारडस्ट की ट्रॉफी करेंगे गुल अरे हो
पार्ट 3। यार अभिषेक एक मिनट सुन। हाँ? ये जो होस्टिंग एंकरिंग ये सब जो है ना वो तो चलता रहेगा, लेकिन पता है मेरा एक सपना है। क्या? यार ये स्टार्डस की ट्रॉफी ना मैं घर लेके जाना चाहता हूँ। अरे रितेश तुमने तो मेरी मुंह की बात छीन ली। लेकिन हम दोनों अवार्ड हमें कैसे मिलेगा यार? अरे क्यों नहीं मिल सकता? नहीं क्यों नहीं मिल सकता? जब अमेरिका का प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप हो सकता है तो हमें अवार्ड क्यों नहीं मिल सकता? पॉइंट, गुड पॉइंट। लेकिन हम दोनों तो नॉमिनेटेड भी नहीं है। अरे जब बिग बॉस में वाइल्ड कार्ड एंट्री हो सकती है तो हमें वाइल्ड कार्ड नॉमिनेशन अवार्ड क्यों नहीं मिल सकता? पॉइंट, पॉइंट। गुड इवनिंग लेडीज एंड जेंटलमैन एंड वेलकम टू द सैंसवी कलर्स स्टारडस्ट अवार्ड्स पावर्ड बाय डाबर च्यवनप्राश। Ladies and gentlemen, we must also thank Reliance Industries for bringing out such an amazing venue. Geo Garden, with world-class infrastructure and amenities, it feels great to be back at the Geo Gardens again. Ladies and gentlemen, 2016, is saal mein bahut achhi, achhi, bahut achhi film mein release hui. For example, MS Dhoni. Give it up for MS Dhoni. एमएस धोनी के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन ने यह साबित कर दिया है कि धोनी को कौन डाल सकता है। पिंक, पिंक इतनी बड़ी हिट हो गई है रितेश कि ये देखिए आजकल नोट भी उसी कलर में आने लगे। तेरे पास 2000 का नोट है? हाँ? तेरे पास 500 के चार है तो चेंज करेगा क्या? ओके सुल्तान, लेडीज एंड जेंटलमैन सुल्तान। बेबी को बेस पसंद है। इस फिल्म को तो हिट होना ही था। पहले सलमान शर्ट उतारते थे तो 100-200 करोड़ तो धंधा हो ही जाता था। इस बार तो उन्होंने पैंट उतार दी तो 300 करोड़ तो होने ही। मैं सोचता हूँ अभिषेक अगर सलमान अपनी लंगोट भी उतार दे तो बेबी को बेस पसंद है। और अभिषेक सरबजीत भी कमाल की फिल्म थी। हमने काफी लोगों की राय ली। राय लोगों की नहीं, राय सिर्फ मेरी है। एंड गिव इट अप फॉर नीरजा लेडीज एंड जेंटलमैन। आपको पता है इस साल सबसे ज्यादा प्रॉफिट मार्जिन नीरजा का था क्योंकि इस फिल्म में सोनम ने सिर्फ एक ही कपड़ा पहना है। एलिफ्ट लेडीज एंड जेंटलमैन, एयरलिफ्ट इतनी बड़ी हिट हो गई है। यस एयरलिफ्ट, ग्रेट फिल्म। एयरलिफ्ट इतनी बड़ी हिट हो गई है कि अभी जाके वो एक सीक्वल बना रहे हैं उसका। रियली? यस, इसमें अक्षय एक प्लेन इंडिया से पाकिस्तान ले जा रहे हैं। ओके, जिसमें होंगे अली जफर, ओ या फवाद, हां हां हां, ओ यस फॉरगॉट, आतिफ। आई थिंक वी शुड चेंज द टॉपिक और चेंज द कास्ट। Ladies and gentlemen, another wonderful film, Baghi. Tiger Shroff ke is hit ke baad, aajkal bachchon ka naamkaran bhi kuch badal gaya hai. Ajeeb ho gaya hai. Batao? Batao. Naam hai Nevla Patel, Mangoose Tripathi, Genda Bansal, Kekda Katyal. Kekda Katyal se yaad aaya, apne Akki Bhai ki film Rustam. Yes, what a Rustam. Wonderful film. Ladies and gentlemen, Rustam. Pata Abhishek? अगर रुस्तम भोजपुरी में बनती तो उसका टाइटल क्या होता? क्या? पति फौज मा लुगाई मौज मा है। ऐसे याद आया जी। लास्ट बट डेफिनेटली नॉट द लीस्ट जी, वन ऑफ दिस इयर्स हाईएस्ट अर्नर्स, लेडीज एंड जेंटलमैन पुट योर हैंड्स टुगेदर फॉर हाउसफुल 3। हाउसफुल 3 के बारे में हमारे पास कोई पंच लाइन नहीं है, हम बस उसका नाम लेना चाहते थे कुछ मच लाइक द वेरी डिजर्विंग अवार्ड्स दैट वी जस्ट मेंशन। किसी को अवार्ड नहीं मिलने वाला। अवार्ड क्या, अगर किसी को नॉमिनेशन भी मिले तो हमें विल बी शॉक्ड। एग्जैक्टली नॉमिनेटेड। और अवार्ड्स के लिए आगे बढ़े अभिषेक? यस ऑफ कोर्स। आप आगे यहाँ नहीं
पोडियम की तरफ बढ़ते हैं. ओह यस थैंक यू. ओके The award for Reader's Choice Best Story. And to present this award, ladies and gentlemen, we would like to invite on stage Mr. Rajat Kapoor and Preeti Jankiyari. Hello, good evening. Good evening, everyone. And the award for Best Story for this year goes to Aisha Dhiretri and Shakun Batra. For Kapoor and Sons. गुदगुदी कर रही है तू अल्लाह मचा रही है पागल सी ख्वाहिशें खुशियों की मिली है मजा. Congratulations, Shakun. अगला अवार्ड है लेडीज एंड जेंटलमैन रीडर्स चॉइस बेस्ट स्क्रीन प्ले के लिए. टू प्रेजेंट दिस अवार्ड लेडीज एंड जेंटलमैन वी वुड लाइक टू इनवाइट ऑन स्टेज नीतू चंद्रा एंड अभिमन्यु सिंह. And the best award for this screenplay this year goes to Abhishek Chaubey and Sudeep Sharma for Urta Punjab. We have Abhishek Chaubey, not Abhishek Bachchan. Hai. Abhishek Bachchan ko dene hai. Acha, main le leta hun. Abhishek, aate hi tumne award to le liya. Mera kya hoga? ये सिर्फ टैलेंटेड लोगों के लिए भाई. अगला अवार्ड है रीडर्स चॉइस बेस्ट कॉस्ट्यूम डिजाइन के लिए. एंड टू प्रेजेंट दिस अवार्ड लेडीज एंड जेंटलमैन वी वुड लाइक टू इनवाइट ऑन स्टेज मिस्टर कबीर बेदी एंड ईरा दुबे. एंड द अवार्ड गोज टू अलवीरा खान अग्निहोत्री एश्ली रेबेलो एंड रिपाक्षी फॉर सुल्तान. Congratulations. इस साल की बेस्ट कोरियोग्राफी के नॉमिनेशंस को अपने अंदाज में पेश करने आ रहे हैं वो बल्लेबाज जो फ्रंट फुट पे अपने डांस मूव्स दिखाएंगे. लेडीज एंड जेंटलमैन द हॉट शॉट द हेलीकॉप्टर शॉट ऑन द स्पॉट सुशांत सिंह राजपूत. पानी परफेक्ट प्रमोशन में पाई है जवानी बेबी फिलोर की ही पे बनानी सुन मेरी रानी प्लीज कर मेहरबानी आ जा उसकी अखियां इंग्लिश बोले मेरी अनपढ़ बैठे बैठे ला गई देखो दिल को मेरे ठगिया रे दुबली हिले है लंदन मटक मटक जज रवि नटन
चन्नक चित दिल्ली हिले है लंदन मटक मटक जस रवि नटंडन नग लगाने आई है बंधन गोली चल गई धाय नगरे फिलहती इको में रहती नगरे फिलहती इको में रहती टशन दिखाती फुल अगर की बुटी फुल कर दे देख तेरा रंग सावला हुआ बावला लड़की नहीं है तू गरम मामला बोल बंद मेरी कहूँ क्या मला कुछ भी कहा नहीं जाए चन्नक चित दिल्ली हिले है लंदन मटक मटक जस रवि नटंडन नगरे फिलहती इको में रहती नगरे फिलहती इको में रहती फैशन दिखाती फुल हर लड़की ब्यूटी फुल कर दे Present this award, we would like to invite on stage Alka Yagnik ji, Ellie Avram, and Tamanna. Good evening, everyone. Good evening, guys. Good evening. So, best choreographer of the year goes to Bosco Caesar for Kala Chashma in Baar Baar Dekho. Truly, this is an honor. This is our first Stardust Sensory Award, and it's a pleasure to be here. And for a song that we got just 12 days ago, and we had no set, I think this is a great achievement from both of us, and we're honored to be here. Thank you very much. मुझे ना ये गाने पे डांस करना actually, because of course Katrina had the, you know, she was the lucky one. But आज की रात कोई बुरी बात नहीं है. Let's Can we do a Kala Chashma tonight? Thank
Well done. Ritesh, there are three ladies. One on each arm. Carefully, ladies. Ma'am, you need help as well? Or you're helping them? Who's going to help you? You're not going to fall. Because I'm there. I'm making sure of it. Achhi photo lena, bhai. Have a good evening. Have a good evening. Thank you. Thank you, Ritesh. इस उम्र में भी तुम्हारे पैर फिसल रहे अभिषेक. Before we carry on with the show, हम इस साल उन सब बड़ी हस्तियों को अलविदा कहना चाहते हैं जो हमें छोड़कर चले गए. Ladies and gentlemen, उनके बगैर हमारी इंडस्ट्री लावारिस बन के रह गई. उनकी श्रद्धांजलि. I will now request all of you to please stand while we pay homage. अच्छा चलता हूँ दुआओं में याद रखना मेरे बंडलों का ख्याली हिसाब रखना बेसमेंट संदूकों में जस्ट फॉर शो पीस रखना बटवे वॉलेट में भी एक दो प्लीज रखना कागज का टुकड़ा मैं तो हो गया दस बीस सौ के नोट तेरे नाम किया पाँच सौ गया रे गया रे हजार गया रे पाँच सौ गया रे रुपया रुपया पाँच सौ गया रे हजार गया रे पाँच सौ गया रे ट्रिब्यूट से मुझे कुछ याद आया. फर्ज करो अभिषेक कि अगर हमारी फिल्मी हस्तियां भी एटीएम की लाइनों में खड़ी रहती तो क्या होता. फॉर एग्जाम्पल अगर अमित जी एटीएम की लाइन में खड़े होते तो क्या होता. क्या होता है वही लाइन बोलते. हम जहां खड़े हो जाते हैं लाइन वहीं से शुरू होती है. पीछे लगाओ. करेक्ट. थिंक अगर सलमान लाइन में खड़े होते तो क्या होता. सलमान को देखते ही सब लोग हट जाते वो आगे आ जाते. करेक्ट. हाँ लेकिन फिर सल्लू भैया बैंक वाले को जाकर बोलते मुझ पे एक एहसान करना कि मुझ पे कोई एहसान ना करे. पता है अभिषेक आमिर ना कभी भी अपने पैसे चेंज करवा ही नहीं पाते. क्यों. क्या है ना कि एटीएम के लाइन में खड़ा रहना पड़ता है तो आमिर इतने परफेक्शनिस्ट है ना तो कितने दिनों तक वो घर में ही प्रैक्टिस करते कि एटीएम के लाइन में कैसे खड़े होना. हाथ ऐसे रखूं कि पैर ऐसे रखूं. अच्छा. चार लोगों के पीछे रखूं कि पांच लोगों के आगे रहूं. हाँ। और जब सारी तैयारी करके पहुंच जाते हैं ना नए नोट भी पुराने हो जाते हैं. लेकिन रितेश लोग शायद एटीएम को ऑटोमेटेड टेलर मशीन के जैसे जानते हैं. राइट. हमारे लिए आज रात स्टारडस्ट अवार्ड्स में एटीएम का सिर्फ एक ही मतलब है. अब ट्रॉफी मेरी. इस इवेंट में स्टारडस्ट की ट्रॉफी हमारी होक रहेगी अभिषेक. बाय हुक बाय क्रॉक या बाय फ्लॉक. बैकस्टेज जाकर ऑर्गेनाइजर से बात करें कुछ हो सकता है सेटिंग वेटिंग. हाँ हाँ अंडर द टेबल ऊपर की मलाई यू नो वी कैन वर्क इट आउट. चल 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 तो पहले दो तीन अवार्ड दे दे. अब आए तो कुछ कर लेते हैं. चलो welcome to the Sansui Color Stardust Award powered by Dabur Chyawanprash. And before we move on, we would like to thank a few people without whom the show would have not been possible. Our music partner, T-Series, outdoor partner, Bright Advertising. Agla award here for Reader's Choice Best Lyricist. And to present this award, we would like to invite on stage Bhushan Kumar and Divya Khosla Kumar. Good evening, everyone. Hi, everyone. Best lyricist go to Amitabh Bhattacharya for Channa Mera Ae Dil Hai Mushkil. Best
Amitabh is not here, so I'm collecting this award on his behalf, and I'm sure he would like to thank Karan and me, of course, and everybody else who has worked on the music. Congratulations. Agla award hai for Reader's Choice Best Music Director. Preetam, you need to come back. Ae dil hai mushkil. I want to thank Karan. This film has been a very, very special experience for me, and we had a lot of fun. And I want to thank Stardust, all the singers, Arijit. This award is for all the technicians who has worked on this album. Thank you very much. Congratulations. Our next award is Reader's Choice Best Music Album. To present this award, we would like to invite on stage the wonderful Volusia D'Souza and Daisy Shah. Good evening, ladies and gentlemen. Yet again, Ae Dil Hai Mushkil, Sony Music. दादा आप दोनों जुड़वे लग रहे हैं आज. अगला अवार्ड है फॉर रीडर्स चॉइस बेस्ट प्लेबैक सिंगर फीमेल. टू प्रेजेंट दिस अवार्ड लेडीज एंड जेंटलमैन, वी वुड नाउ लाइक टू इनवाइट ऑन स्टेज दनीशा मुखर्जी एंड माय ब्रदर अंगद बेदी. वाव अभिषेक, यू लुकिंग सो गुड. आई नियरली ट्रिप्ड ओवर. आई हैव दैट इफेक्ट ऑन पीपल. Thank you. And you too, Ritesh. Thank you. I just looked at Abhishek and even I tripped over it. Okay, we won't take too long. And the award goes to Neha Basin for Jag Ghumeya from Sultan. Jag Ghumeya Thare Jaisa Na Koi. Jag Ghumeya Thare Jaisa Na Koi. I really want to thank my friend and director of Sultan, Ali Abbas Zafar. I really want to thank Irshad Kamil sir. I'm a big fan of him. He's my modern day poet, my mom and dad, and all my fans. Thank you so much. Stardust! Thank you, Stardust. We're not helping you, we're helping your skirt. Please, Ritesh, you. Yeah, Ajo. You're taking me? I think my wife will have a thing or two to say about that. Thank you. There you go. Many congratulations. Agla award hai Reader's Choice Best Playback Singer Male ke liye. To present this award, we would like to invite on stage Patra Lekha and Umang Kumar Bandola. Good evening, everyone. Good evening, everyone. Well, the Reader's Choice Sansui Colour Stardust Award for Best Playback Singer Male goes to Arijit Singh for Channa Mereya, Ae Dil Hai Mushkil. Thank you very much for this award. Thank you, Stardust. Thank you, Preetam Da. Thank you, Emily, and thank you all for loving it. आप ऐसे नहीं जा सकते, आपको थोड़ा गाना तो पड़ेगा ही. अच्छा चलता हूँ दुआओं में याद रखना, मेरे जिक्र का जुबां पे स्वाद रखना. अंधेरा तेरा मैंने ले लिया, उजला सितारा तेरे नाम किया. चन्ना मेरे आ मेरे आ, चन्ना मेरे आ मेरे आ, चन्ना मेरे आ मेरे आ बेलिया. ओ पिया चन्ना मेरे आ मेरे आ,
channa mere ya mere ya channa mere ya mere ya beliya o biya मैं अगला सेगमेंट होस्ट नहीं करने वाली हूँ यार, दिस इज टू मच. हेलो एवरीबॉडी, हेलो हेलो, स्टॉप इट यार. हर साल लास्ट मिनट पर मुझे फोन करके यहाँ बुलाते हैं. ऑर्गेनाइजर्स रोते हैं कि दो गंदे होस्ट शो की बैंड बजा रहे हैं. मैम प्लीज आके बचा लो हमें. और मैं भी इमोशनल फूल आ ही जाती हूँ. परा रिलैक्स, इट्स ओके. मनीष ये देखो, no stylist, no makeup, no hair. Thank God I'm genetically blessed. Genetically blessed? अब ठीक है, लेकिन फरा इतने गुस्से होने की जरूरत क्या है यार? तुझे पता नहीं है, वो 500,000 नोट वाला जो गाना था, वो हम दोनों को मिलने वाला था. हम दोनों को? पर ये दो कमीने राइटर इस शो के, फरहाद और साजिद, उठाकर रितेश और अभिषेक को दे दिया. एक मिनट, साजिद और फरहाद, वो हाउसफुल 3 के राइटर डायरेक्टर. हाउसफुल 3 के, हाउसफुल 1 और 2 के नहीं. अच्छा, ये जो 3 के, मैं तो कहता हूँ कीड़े पड़े दोनों को. यार एक तो नाम होता है फरहा और उसका भाई साजिद, और एक क्या नाम है, फरहाद और उसका भाई साजिद. ये गलत है यार, नाम का ही फायदा उठा रहे हैं यार. मैं बोलूं इसलिए अब मैं ये सेगमेंट नहीं करने वाली हूँ. सॉरी गाइज, मैं जा रही हूँ, रोको मुझे मनीष. अरे एक सेकंड प्लीज, देखो रोक लिया मैंने फाइली. फरहा टेंशन की जरूरत नहीं है, अब देखो जो हो गया हो गया. लेकिन मुझे ये लगता है यार, हम दोनों इतने टैलेंटेड हैं, हमें स्क्रिप्ट की जरूरत कहाँ है? मतलब यार देखो, तुम ठहरी रियलिटी शोज और अवार्ड शोज की क्वीन और मैं किंग. वेल, तो ये शो तो हम बिना स्क्रिप्ट के संभाल ही लेंगे यार. अरे मनीष, मैंने बिना स्क्रिप्ट की बड़ी बड़ी फिल्में चलाई है, संभाल तो सकते ही हो. ये शो क्या है वैसे भी? हाँ. साल भर इस शो में होता क्या है? सारी फिल्मों का मजाक उड़ाना, उनकी खिल्ली उड़ाना, यही तो होता है स्क्रिप्टों में. अब तक होता था, लेकिन आज यहाँ पे कुछ अलग होगा. अलग? बिल्कुल उल्टा. उल्टा? हाँ. मतलब? आज हम क्या करेंगे, आज हम यहाँ पे ना अपनी स्क्रिप्ट में किसी भी फ्लॉप फिल्म का या किसी भी फिल्म का मजाक नहीं उड़ाएंगे. अवार्ड फंक्शन में किसी भी फिल्म का मजाक नहीं उड़ेगा? बिल्कुल भी नहीं. व्हाट अ नॉवेल आइडिया यार. थैंक यू, थैंक्स. आई थिंक हमें यह शपथ लेनी चाहिए. मैं तो बोलती हूँ अग्निकुंड पेश करो. अग्निकुंड पेश किया जाए. तो लेडीज एंड जेंटलमैन, मैं फारा खान और मैं मनीष पॉल आज इस स्टारडस्ट अवार्ड्स के पावन अवसर पर, जी हाँ, बेफिक्रे होके शपथ लेते हैं कि आज हम दोनों किसी भी फ्लॉप फिल्म की बात तो दूर, उसका जिक्र भी नहीं करेंगे, मजाक नहीं उड़ाएंगे. जी हाँ, हम इस साल की किसी भी फिल्म की ग्रेट ग्रैंड मस्ती नहीं उड़ाएंगे. एब्सोल्युटली. वैसे फरा, मुझे तो वैसे ही फिल्मों का बड़ा फितूर है. कैसी भी फिल्म हो, कैसी भी चले, हम तो लोगों से यही कहेंगे, बार बार देखो. वैसे एक बात फरा, मुझे और ध्यान आती है, मुझे लगता है आज अगर इस शो में हमसे कोई भी गलती हो जाए तो उस ऊपर वाले से मैं कहूंगा हमें ना खींच के एक ढिसुम देना. तो कोई हिंट तो नहीं दे रहा है साला बेंजो? अरे मैं हिंट क्यों दूंगा, इसमें कोई राज थोड़ी छुपा है. सॉरी. एक मिनट, एक मिनट. क्या कर रहा है मनीष? फ्लाइंग जेट था, मार दिया. बाय. शपथ की कहानी पूरी हो गई हो तो जिस काम के हमें पैसे मिले वो जाके करें. बिल्कुल, मेरे ख्याल हमें करना चाहिए, तो हो जाए शुरू. इतने पवित्र पावन शपथ के बाद बढ़ते हैं अवार्ड्स की तरफ. लेकिन उससे पहले, वेलकम टू द सैंसवी कलर्स स्टारडस्ट अवार्ड्स पावर्ड बाय डाबर च्यवनप्राश. कम ऑन, तालियां. अगला अवार्ड है रीडर्स चॉइस बेस्ट डेब्यू मेल एंड द नॉमिनीज आर दिलजीत दोसंझ, उड़ता पंजाब. में आता था माल, अब ट्रकों में आ रहा है भर भर के. गौरव अरोरा, लव गेम्स. सब कुछ है. दिस इज
one thing which is missing. Harshvardhan Kapoor, Mirza. Lonely girl ka love song hai. Harshvardhan Rane, Sanam Teri Kasam. I hate him. Ye tum ho? Shekhar Ravjiani, Neerja. You look beautiful as a bride, Babmosha. और ये अवार्ड प्रेजेंट करने के लिए मैं स्टेज पे इनवाइट करना चाहूंगा सनी लियोनी एंड गुलशन ग्रोवर. कॉम्बिनेशन देखो, सनी लियोनी के साथ गुलशन ग्रोवर. सर, वी लव यू. सनी, आई लव यू. हां, तू मार खा के जा रहा है यहां से. हेलो हेलो. एंड द अवार्ड गोस टू हर्षवर्धन कपूर. Good evening, ladies and gentlemen. This is incredible. I'd like to thank Rakesh Om Prakash Mehra, who gave me the three best, most incredible, most enriching years of my life. I'd like to thank Gulzar Saab for lending his words to Sayami, myself, Anuj Chaudhary, Anjali Patel, such young actors. It was truly an incredible experience. On a personal note, this is very motivating for me to kind of work harder now and keep growing and do what I love. And thank you all very much and have a good evening, ladies and gentlemen. Thank you and congratulations. Ab agla award hai Reader's Choice Best Debut Female and the nominees are Ritika Singh, Sala Khadoos, Ali, Mohammad Ali, तेरे बाप ने सिखाया. Sayami Kher, Mirza. Suchitra naam hai mera. So I feel as a Northeastern girl. Andrea Tariang, Pink. I'm being harassed more than the average Indian girl on the street. Pooja Hegde, Mohenjo-daro. नहीं तो हम तुझे मेंढक बना देंगे. आप सचिन को जानते हैं? दिशा पटनी, MS Dhoni, The Untold Story. I'm his biggest fan. Sayesha, Shivai. Unki talash bahut lambi ho jati hai. To present this award, we would like to invite on stage Kriti Sanon and Sushant Singh Rajput. Hi, Manish. Hello, darling. Hi, Farah, ma'am. Hello, y'all are looking very good together. I did my best. Stardust Award for Best Acting Debut Female goes to Sayami for Mirza and Disha for MS Dhoni. Congratulations, Disha. Thank you so much, Stardust, for this beautiful honor. I would like to thank my family. I think I would like to dedicate this award to my entire team, MS Dhoni. Without you guys, nothing would have been possible. Thank you all. Congratulations, Disha. This feels very special. This is the first of these awards for me. And Gulzar Saab, Rakesh Sir changed my life with Mirza. And the last people I'd like to thank is Stardust and the Magna Publication. Thank you. Come on, Eric, but zordar taaliyan for the winners. Ek winner hai jisko itni help karni pad rahi hai for kapde. Dusre ko bilkul help, tum apni heroine pakdo. Hi. ये मतलब आई क्या बात है. ये मुझे हीरोइनों को अच्छा लगता है. कपड़े इतने सारे पहन लो, चार बंदे सिर्फ कपड़े पकड़ने आ रहे हैं अवार्ड नाइट. आई क्या प्लीज प्लीज टेक यू सीट. दिशा, तुम्हारे मैं और कुछ नहीं, हाथ ही पकड़ सकता हूँ. आई प्लीज आई जोरदार तालियां. कम ऑन एवरीबॉडी. थैंक यू. अब आगे बढ़ने से पहले हम एक पाथ ब्रेकिंग फिल्म के बारे में बात करने वाले हैं. लेडीज एंड जेंटलमैन, शिवाय, अजय देवगन का सपना था और उन्होंने इस सपने को पूरा करने में कोई कसर नहीं छोड़ी.
एज एन एक्शन स्टार उन्होंने ऑलरेडी काफी कमाल किया और इस फिल्म से उन्होंने एज अ डायरेक्टर भी धमाल किया. इस फिल्म ने अपने वर्ल्ड क्लास VFX से सभी के दिल जीत लिए, तो इसीलिए आज की रात उनको सम्मानित किया जा रहा है विद अ स्पेशल अवार्ड फॉर पाथ ब्रेकिंग डायरेक्शन इन एक्शन एंड VFX. लेडीज एंड जेंटलमैन, गिव अ ह्यूज राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर अजय देवगन. एंड टू प्रेजेंट दिस अवार्ड, मे आई प्लीज इनवाइट ऑन स्टेज ऋषि कपूर सर. वेल, अजय सर नहीं आए हैं लेकिन काजोल मैम आई हैं. Speak if you would. Ajay is not here right now, and on his behalf, I would just like to say thank you. But as he would say if he was here, that Shivai is not only his film. And this award goes to everybody who has worked on the film. Cast, crew, everybody who watched the film. Everybody, honestly. So, yes, we share that award. Thank you. Congratulations, Kajal. Thank you. Hi, Manish. उन्होंने मुझे इतना जल्दी बुलाया. मेरे पास लिपस्टिक भी नहीं है टच अप करने के लिए, ना पाउडर, कुछ नहीं. बैग ही नहीं लाई हूँ मैं. लिपस्टिक कोई बात नहीं, टेंशन की जरूरत ही नहीं है. देखो यहाँ सारे मेरे दोस्त बैठे हैं, मैं यहाँ में किसी के पास जाकर लिपस्टिक ले आता हूँ, कोई टेंशन की बात नहीं है. खुद की लिपस्टिक तो नहीं लाएगा ना? नहीं नहीं, मेरी लिपस्टिक कोई और यूज कर रहा है. तो कहाँ जाओगे, किसके पास है लिपस्टिक? एक मिनट, मैं जरा नीचे देख लेता हूँ. किसी ना किसी लड़की के बैग में लिपस्टिक तो जरूर होगी, ऐसा हो ही नहीं सकता. वहाँ वहाँ शबाना जी के पास जरूर लिपस्टिक होती है. मुझे लेकिन पता वो 30 साल पुरानी होगी. बिल्कुल, वो रिसाइकल कर करके यूज करती है. शबाना जी की लिपस्टिक बड़ी इमोशनल हो चुकी है, स्पेशली आफ्टर आपके. नहीं, मैं बैग में देखना चाहता हूँ शबाना जी, आपकी इजाजत मुझे चाहिए. ऐसे नहीं हो सकता. एक मिनट, मैं बैग में जरा देखूं आपके क्या क्या है. लिप बाम, भाई ला. अरे मनीष, ढूंढ देख शबाना जी के बैग में. धारावी का बैकस्टेज पास भी मिलेगा तुझे. एक सेकेंड, इनके बैग में थोड़े से जावेद जी भी हैं. सर सर, ये बताएं. What do you mean by that? नहीं, मैं ये जानना चाहता हूँ, ये आपने जो लिप बाम अंदर छुपाया था ये क्यों, और आपने वो नहीं निकाला? क्या लिपस्टिक तो निकाल के दी थी आपको, आपने यूज नहीं की. ये तो सिर्फ ऐसे ना, ये जो बात है ना, ये जावेद सर, ये आप बताएं. आप सर, आप भी बैग वैग लाते हैं कुछ? नहीं, मैं बैग तो नहीं लाता लेकिन जेबें लाता हूँ. सर अगर आपकी इजाजत हो, मैं आज प्लीज पहली बार इंडियन टेलीविजन पे होने वाला है किसी अवार्ड शो में, कोई कम बखत नामाकूल एक इतने बड़े जो हमारे सज्जन है उनकी जेब चेक करेगा. सर आपकी इजाजत चाहिए. ये जब मैं लोकल ट्रेन में सफर करता था उसके बाद आज पहली बार हो रहा है. सर कोई बात नहीं, सर मैं तो आज भी उसी में ट्रेवल करता हूँ. सर तो फिर आइए. सर ये अवार्ड शो सिर्फ मुखौटा है, मैं बड़े बड़े. सर एक मिनट, एक मिनट. आई कांट बिलीव इट फरा, इनकी जेब से क्या निकला है? हेयर डाई का डब्बा तो नहीं निकला? इनकी जेब से निकली है किसी होटल की चीनी का पाउच. जावेद अंकल, आपको डायबिटीज है, यू नो दैट. होटल जा जाके शक्कर चुरा रहे हैं. आप ऑलरेडी इतना मीठा बोलते हैं, आपको चीनी की क्या जरूरत है? और वैसे भी सर हिंदी चीनी भाई भाई. कैसे सर, ये कहाँ से सर लाए? ये तो जेब कतरे ने रखा था मेरी जेब में. आजकल ये काम भी कर रहे हैं आप इतनी बड़ी हस्ती के साथ ऐसा गंदा मजाक? सर आप घबराए नहीं, मैंने रख लिया. मनीष, काजल के पास जरूर मेरी लिपस्टिक होगी. हाय हाय हाय, काजल को पकड़, उसके पास जरूर लिपस्टिक. उनके पास तो मैं जाऊंगा, पर उससे पहले ओहो ओम शांति ओम. नमस्ते, कैसी हैं आप? सर मैं आपके चरणों को हाथ लगा के पहले तो मिलन. सर कैसे हैं आप? मैं बहुत अच्छा हूँ. सर आज अगर आपकी इजाजत हो, सर मैं एक बार आपकी जेब, सर अगर आपकी परमिशन हो, चेक करना चाहता हूँ. सर सर प्लीज, मैं आपके बेटे जैसा हूँ. फोन है, चश्मे हैं. सर मुझे कुछ और लग रहा है, हो सकता है. चलो जी सर. सर इफ यू डोंट माइंड. सर काफी बॉडी वॉडी बना रखी है आपने. अगर ये आप बॉडी बोलते हैं. नहीं तो नहीं, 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 निकल आया.
सर यार स्प्रे मिंट ये तो मेरा नहीं है सर ये आफ्टर पार्टी के लिए है सर नो बिफोर पार्टी और आफ्टर पार्टी कौन होश किसको होती है ये भी बात है कैसी हैं आप नमस्ते नमस्ते जी मैं क्या बहुत बढ़िया कैसी हैं मतलब ऑल ओके A1 आई लव यू टू प्लीज माइक पकड़े अच्छा मैं आपका पर्स इफ यू डोंट माइंड एक बार जरा देखना चाहूंगा आई एम नॉट कैरिंग अ पर्स एक सेकेंड इन्होंने फोन के पीछे चोर पॉकेट लगाई हुई है ओ माय गॉड क्या मिला फोन में से क्या निकला है इतनी बड़ी हीरोइन जिनकी पिक्चर 20 साल से थिएटर में लगी है लेकिन कंगी ये कंगी का क्या करते हैं आप ये कंगी का एक्चुअली मेरे जूते ब्रश करती हूँ इससे ये जूतों के ब्रश करने लायक है इतनी बड़ी हीरोइन के बालों में अच्छी शोभा भी नहीं देती है कंगी से याद आया अनुपम सर आ जाए नहीं है सर आई लव यू नहीं अच्छा अच्छा नहीं आया मैं मर गया था नहीं तो बहुत अच्छा लगा आशा ताई के स्पीक से निकालना 500,000 गाने मिलेंगे उनके बैग में आप पर्स लाइए आशा ताई मैं जनरली जानना चाहता हूँ नहीं मुझे लग रहा है ये जो साइड में लड़की बैठी है ना ये बड़ी नॉटी है ये ग्रैंड डॉटर आप एक मिनट माइक पकड़े आप देखिए मेरे को लग रहा है इनके पास जरूर कुछ ये देख क्या निकला मनी शेंग दाना मुझे पता है यार अवार्ड फंक्शन पे लोग टाइम पास करने आते हैं लेकिन शेंग दाना तो मत लेके आओ एक सेकेंड अरे ये तो मेरी तनख्वाह है पीना यही मिलता है मुझे हाँ पर अच्छा लगा थैंक यू सो मच आप खाए मैं तो कह रहा था आप अगर कुछ सुना देती तो मतलब दिन ही बन जाता एक लाइन अगर आशा ताई क्या बोलते हैं प्लीज एवरीबडी ऐसा एक लाइन मैं पता है मेरा सपना क्या था जब मैं दिल्ली में था कि मैं ऐसे चौकड़ी मार के बैठा हूँ आपके चरणों में और आप एक लाइन गाए चलिए जोरदार तालियां कम ऑन एवरीबडी तुमको देखा तुम दे हमको देखा ऐसे सातों जन्म दगाना हो जैसे मेरा हीरो वहां बैठा है हमने तुमको देखा तुमने हमको देखा क्या बात है सातों जन्म दारा रा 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 क्या बात है जोरदार तालियां एक आखिरी हम पॉकेट चेक करना चाहेंगे अरे वहाँ करण बैठा है किधर है अरे उधर इतना भी पतला नहीं हो गया है कि तुझे दिखाई ना अब मैं देखता हूँ इनकी जेब से क्या निकलने वाला है और वैसे भी तुझे इनकी जेब में हाथ डालने को बड़ा अच्छा लगता है एक सेकंड मैं करण सर आपकी जेब में हाथ डालना चाहता हूँ प्लीज आप खड़े हो जाएं अरे बहुत डाल चुके तुम हर जगह हाथ आज मैं सिर्फ जेब में हाथ डालूंगा प्लीज मैं तो बोल रही हूँ बैंड की बैक पॉकेट को चेक कर एक सेकेंड जेब में हाथ डाला ये आपने जेब में कपड़ा क्यों नहीं लगवाया हुआ है क्या मतलब मैं हाथ डाला पता नहीं अच्छा कोई नहीं चलिए मैं देखता हूँ क्या निकलने वाला जेब में से एक सेकेंड जरा चेक किया जाए डोंट स्टार्ट एंजॉयिंग तेल की बोतल ये क्या करते हैं इससे आप तेल से लोग क्या करते हैं बाकी लोग कुकिंग में भी यूज करते हैं बालों में भी लगता है सर आप क्या करते हैं लगा लेता हूँ बालों में लगाते हैं जी करण जौहर जो इतने बड़े डायरेक्टर कमाल की फिल्म इन्होंने बनाई है और ये जेब में ये पुप्पू सी तेल की बोतल लेके घूमते हैं पुप्पू प्लीज सर ये तेल आप रखें अब आखिरी फरा ये देखें रणवीर दिल है मुश्किल चन्ना मेरे यहाँ खड़ा हो जा रे मेरे एक बार जोरदार डाला खान रणवीर कपूर थैंक यू फॉर क्लैपिंग टू मी एक बार रणवीर के लिए भी तालियां बधाई रणवीर की पॉकेट में मैं चेक करना चाहूंगा रणवीर की पॉकेट में सारे अच्छे अच्छों की पॉकेट चेक कर रहा है मुझे पता होता तो मैं आ जाती चेक करने रणवीर मीट मी बैक स्टेज आई वॉन्ट टू चेक योर पॉकेट रणवीर ने आज बेल्ट नहीं डाली सॉरी एक सेकंड रणवीर की पॉकेट मेरे पॉकेट में रॉकेट है एक सेकंड ये रॉकेट बड़ा छोटा है
एक सेकंड, ये रॉकेट पक्का है? एक बटन दबा के बड़ा भी होता है। ये बच्चों का शो है। मम्मी पापा बैठे हुए हैं सामने, ऐसी बातें कर रहे हो? मम्मी पापा भी। पेरी पेरी जी, नमस्ते जी। अच्छा एक मिनट, ये फाइनली लिपस्टिक मिल चुकी है जो हम ढूंढ रहे थे। मेरी लिपस्टिक रणबीर के पॉकेट में। लड़कियों के बैग चेक करें, किसी में लिपस्टिक नहीं निकली, यहाँ निकली है। ये रहा पॉकेट में रॉकेट, जो बटन दबाने से बड़ा भी होता है। वाओ मनीष, हो गई बेइज्जती तो आ जा अब ऊपर। सर एक पप्पी प्लीज। नॉट एट ऑल सर, प्लीज। अच्छा हाथ पे ले लीजिए, मजा आ रहा है आपको बड़ा। थैंक यू सर, मन तो आपका भी कर रहा है एक पप्पी का। ऋषि सर ये हाथ ये करेगा सर, ये वाले हाथ पे एक सर मजा आएगा। ऋषि कपूर के पप्पी सर, थोड़ी सी तो लगा के जाऊंगा। एक बार जोर लगा एक बार पैसे पड़े। बड़ा अच्छा लग रहा है फोटो पे लिपस्टिक लगवा के। मजा आया? बहुत जबरदस्त। चल आओ फरा। And now has come to introduce to you live and kicking the Punjabi dude with a musical attitude, one of the most popular actor singer from Punjab. Absolutely, जो अब जज करने वाले हैं हमारे देश का biggest live singing reality show Rising Star, जो singers और उनके सपनों के बीच खड़ी दीवार को उठाएगा। ये शो टेलीविजन को बदल देगा क्योंकि पहली बार 130 करोड़ इंडियंस लाइव वोट करेंगे और चुनेंगे अपना राइजिंग स्टार। तो क्या आपने राइजिंग स्टार का ऐप डाउनलोड किया? नहीं किया? अरे तो अभी करें यार, क्योंकि राइजिंग स्टार इंडिया, लिफ्ट करो दीवार, लाइव बनाओ स्टार। मनीष मानना पड़ेगा ये सरदार बहुत है असरदार, लड़कियों की जान और हमारे देश की शान। प्रेजेंटिंग दिलजीत दोसांझ। Yeah.
जिगरिया किडनिया लिवरिया थाम के बैठिए, क्योंकि अब एक कमाल की डीवा आ रही है आपके होश उड़ाने। Who knows no borders, और सच में इसमें कोई बॉर्डर नहीं है, वो स्लिम है, उसमें कर्व्स हैं, फरा एंड चीज फ्रॉम द लैंड ऑफ राइजिंग सन। कंट्रोल मनीष, जापान, कंट्रोल, वॉच दिस। Yes, ये दीपिका जितनी हॉट है, सोनम जितनी माइंड ब्लोइंग और प्रियंका जितनी टेम्पटिंग है। बात हो रही है सैंसवी कर्व्ड 4K टीवी, विच इज एज स्लिम एज बॉर्डरलेस। कर्व्ड टीवी फॉर एक्सपीरियंस ऑफ एंटरटेनमेंट, जिसकी क्वालिटी है सबसे बेस्ट। अ कर्व्ड रेडियस दैट रैप्स यू इन द एंटरटेनमेंट, मेकिंग इमेजेस रिचर एंड डीपर। लेडीज एंड जेंटलमैन, इसके बारे में बताने के लिए आ रहे हैं मिस्टर अमिताभ तिवारी, चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर सैंसवी। वेरी गुड इवनिंग लेडीज एंड जेंटलमैन, आई एम प्रिविलेज्ड टू बी स्टैंडिंग इन फ्रंट ऑफ अ स्टनिंग ब्यूटी दैट्स अ बॉर्डरलेस 4K सैंसवी कर्व टीवी। वी हैव इन द पास्ट इंट्रोड्यूस्ड state of art technology product, but I think this beats all of them. Sansui is now 3 years associated with Stardust and Colors, entertainment at its best. Ladies and gentlemen, I am sure this is going to change entertainment like never before. I wish all of you a great evening. Enjoy yourself and God bless. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. Ladies and gentlemen, before we move on, we would like to thank a few people without whom this show would not have been possible. Outdoor partner,
Bright Advertising. This event is produced by Saffron Broadcast and Media Limited. Ladies and gentlemen, our next award is Lifetime Achievement Award. And as you all know, this night's award is one of the most awaited and prestigious awards. Ladies and gentlemen, give a big round of applause for Rekha Ji. And to present this award, we would like to invite on stage Shabana Azmi and Javed Akhtar. A big hand, ladies and gentlemen, for Rekha Ji. Ma'am, you're looking gorgeous. Congratulations. Congratulations. Wonderful. आमतौर से जब इस तरह के लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिए जाते हैं तो बड़ी लंबी स्पीच करनी पड़ती है, इन्होंने ये किया, इन्होंने वो किया, इनमें ये खूबी है, उनमें वो खूबी है. यहाँ काम बड़ा आसान है, एक ही जुमले में मैं काम चल जाता है. ये रेखा है. थैंक यू जावेद साहब एंड मुन्नी फॉर दिस वंडरफुल थिंग्स. आई एम बेरी वर्दी ऑफ एवरीथिंग दैट यू सेड अबाउट मी. This is my 11th lifetime award. Oh! Yeah. But if there are 11,000 million lifetimes, I would always want to be born first and foremost as a woman. To my very own parents, Mr. Jamini Ganeshan and Pushpavali Amma. And of course, I would take a zillion lifetimes to be born none other than an actor, an actor, an actor. Thank you, my fans. Thank you, all my loved ones. Mostly, thank you, God. Thank you. And ma'am, you know, yahan pe we would like to thank God for giving us you. Ladies and gentlemen, ek baar zordar taaliyan for none other than Rekha Ji. Ma'am, mera ek hi man tha life mein. Man mera ye tha ki ye wala hai. Main dusra isme. आपका मन यही कर रहा होगा कि मेरा पल्लू पकड़े आप. ओ माय गॉड मनीष, ये कहाँ आ गए हम यूं ही साथ साथ चल. मेरा को एंकर तो चला गया. मैं तो लड़कियों की लाइन भी गा रहा हूँ आपको देख के. ऐसा मौका कहाँ मिलता है. आइए प्लीज. रेखा जी, आई मस्ट टेल यू, हर हीरोइन की ख्वाहिश होती है कि वो रेखा बने. ये पहला मर्द है मनीष, इसकी ख्वाहिश है कि ये रेखा बने. ये इतनी सुंदर है, मैं तो सच में बोलूं मेरे अंदर की रेखा जाग चुकी है. कैसे है करण सर? मैम, मुझे सिर्फ और सिर्फ आप ही से प्यार है. I love you. मैं बहुत दिल कर रहा था. ये तूने करण को भी बोला है बहुत टाइम. और करण ने मुझे कितनी बार बोला आपने नहीं जाना. प्रियंका चोपड़ा के लिए जोरदार तालियां. लेडीज एंड जेंटलमैन, अभी थोड़ी देर पहले मैंने सबको बताया था कि किसी ना किसी एक्ट्रेस की जेब में कुछ ना कुछ है. मैं बताना चाहता हूँ प्रियंका चोपड़ा US में जाके अभी भी जेब में क्या रखती है. प्रियंका, कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक थी, लेकिन मेरे पास जेब नहीं है तो अब मैं फिर से ठीक हो गई. मुझे पता है आप कहाँ पे छुपा के रखती हैं. डोंट यू वरी. ये देखें, यहां पे इन्होंने नीचे चोर पॉकेट लगाई है. और एक सेकेंड, प्रियंका चोपड़ा US में जाके भी अपने पास रखती है कंघी. प्रियंका, वहां तो मतलब ये कंघी यहां से लेके गई थी आप? आई एम वेरी मच इन टच विद माई रूट्स. ओके, मेड इन इंडिया. यस, आई कैन सी सम रूट्स. ये मतलब ये कहां से शौक पाला प्रियंका, मतलब ये कंघी कैसे? मेरे काले घने लंबे बालों का राज. मेड इन इंडिया कंघी. क्या बात है, कंघी. एक बार जोरदार तालियां एवरीबॉडी. एंड एक बार जोरदार तालियां यार अनुष्का के लिए. मतलब क्या बात है यार, मतलब इतना कमाल आप एक्टिंग करती हैं. रियली दिल से बोल रहा हूँ,
No fun, no kangi, no pocket checking. एक बार जोरदार तालियां यार, come on, really, ace performer, जोरदार तालियां, thank you. All right, moving on. और अब वक्त आ गया है national stage पे एक international performance का. The power pack धमाकेदार हिमेश भाई के साथ आ रही है all the way from Romania. Raise your hands for the new sensational singer, Yulia. चाहे मुझे तेरे बार से
Today's Sans Me Color Stardust Awards would like to felicitate the contribution of a very special organization and its leader for their valued support to the Indian media and entertainment landscape, and specifically the Indian film industry. To present the award, may I please welcome on stage Sonam Kapoor. Well, Mr. Rana Kapoor is unfortunately not available today here, and I'd like to call upon the stage his daughter, Ms. Roshni Kapoor, along with Karan Ahluwalia, country head, media, entertainment and sports banking, Yes Bank, to receive the award on behalf of Mr. Kapoor and Yes Bank. Aur agla award hai superstar of the next generation. Inka naam Humpty Sharma. Inka gaon Badlapur. Inki degree ABCD2. Aur inka educational status student of the year. Ladies and gentlemen, superstar of Gen Next, Varun Dhawan. And to present the award, may I please welcome on stage Diljit Dosanjh and Krishika Lulla. Manma emotion jaage re manma emotion jaage manma emotion jaage re manma emotion jaage. थैंक यू मनीष, थैंक यू फारा मैम. एक्चुअली 4 साल हो गए, मैं सोच रहा हूँ कि ये सुपरस्टार कब बनूंगा मैं, काफी टाइम हो गया है. हर साल तुझे नेक्स्ट ईयर का वही नेक्स्ट ईयर प्रॉमिस करते रहते लोग, पर ये मेरा टाइम कब आएगा. बट एनीवे, दैट्स अप टू द पब्लिक. बट आई वांट टू हम्बली एक्सेप्ट दिस अवार्ड एंड थैंक यू. मेरी जो जर्नी है छोटी रही है अभी तक, बट आप लोगों ने बहुत प्यार दिया है मुझे. मैं सीनू बना मैं तेरा हीरो में, मैं बदलापुर में रघु बना, मैं सुरेश बना ABCD2 में, एंड हम्प्टी शर्मा बना जिसकी कहानी आगे बढ़ेगी अगले साल बद्रीनाथ की दुल्हनिया में जो होली को रिलीज होगी. चलो पिक्चर की भी प्लगिंग चालू कर दे. क्या बात है, दो तीन और बता दे. वेरी गुड. जो काम है वो तो करना पड़ता है ना मैम. एब्सोल्युटली. प्रोड्यूसर सामने बैठा है मेरा, उन्होंने ही बता के भेजा होगा. हाँ मैं सीख के आया हूँ, इसलिए तो मैं हूँ ना स्टूडेंट ऑफ द ईयर. Thank you, ladies and gentlemen. This really means a lot. Thank you, Colors. Thank you, Sardas. Varun, ऐसे थोड़ी होता है यार. Varun ने actually एक और चीज मुझे कही थी. कहता मनीष, ऑडियंस में रेखा जी बैठी हैं. मैं रेखा जी को एक ट्रिब्यूट देना चाहता हूँ. कोई भी मेरा गाना बजाओ, लेकिन मैं अलग अदाओं में डांस करके दिखाऊंगा. Varun, थैंक यू सो मच. कौन है ये? नहीं तू है. जोरदार तालियां दिलजीत के लिए, जोरदार तालियां. कम ऑन यार. वेल दिलजीत, बड़ी खुशी भी मिल गया. कैसी हो? अरे किसी को तो छोड़ दे. नहीं मैं तो पूछ रहा था दिलजीत के लिए. अच्छा दिलजीत यार, ये जो कमाल का शो आ रहा है राइजिंग स्टार, ये यार उसके बारे में प्लीज एक बार सबको बताओ यार. सारे नु सत श्री अकाल जी. लाइव शो है, लाइव ही परफॉर्म करेंगे सारे, और लाइव पूरा इंडिया जज करेगा. फर्स्ट टाइम ये बड़ी बात है, क्योंकि सारे जज होंगे, कोई जज नहीं है, सब फन करने जा रहे हैं जो शो में जा रहे हैं, बाकी जज पूरा इंडिया करेगा. तो जब पूरा इंडिया जज है तो आप शो में क्या करें? मैं फन करने जा रहा हूँ. आप फन करने जा रहे हैं? यस, कलर्स पे आऊंगा. मुझे बताया गया कि आप घर घर पहुंच जाओगे, सो इसलिए आ रहा हूँ. नहीं नहीं, कलर्स में आओ, बंदा स्टार बन जाता है, ऐसी कोई बात ही नहीं है. एक बार जोरदार तालियां दिलजीत के लिए. थैंक यू सो मच दिलजीत. लेडीज एंड जेंटलमैन, आप सभी जानते हैं कि दलबीर कौर के किरदार को निभाना इतना आसान नहीं था, क्योंकि वो किरदार इमोशनली किसी भी एक्टर के लिए बहुत ड्रेनिंग था. लेकिन ऐश्वर्या राय बच्चन ने उस किरदार को चुना और उसे फिल्म स्क्रीन पर बखूबी निभाया, और इसी साहस के लिए
इसी डिटर्मिनेशन के लिए और इसी शिद्दत के लिए आज सैंसवी कलर्स अवार्ड्स ऐश्वर्या राय बच्चन को सम्मानित करते हैं फॉर द एडिटर्स चॉइस आइकॉनिक रोल ऑफ द ईयर फॉर सरबजीत. लेडीज एंड जेंटलमैन, गिव अ ह्यूज राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर नन अदर देन ऐश्वर्या राय बच्चन. एंड टू प्रेजेंट द अवार्ड, मे आई प्लीज वेलकम ऑन स्टेज. वाओ, इनका तो नाम लेने में और खुशी होती है, मिस्टर अमिताभ बच्चन. Can we also have Mr. Nari Hira, Chairman and MD of Stardust, on stage, please? देवियों और सज्जनों, इस पारिवारिक सम्मान के लिए मैं ऐश्वर्या राय को बहुत बधाई देता हूँ. I'd like to thank Stardust, Colors, Sansui, the editor, the entire team. Thank you so much for giving me this award. Thank you, Mr. Hira, of course. And especially for making this so much more personally special for me, because I've received it from Pa. This is family. But more than anything else, it couldn't get better than this. That's truly iconic. So thank you. Where is Abhishek? I thought you were here. Come! सरबजीत, ये आपके लिए, दलबीर जी और आपके पूरे परिवार के लिए. It meant a lot for us as a team. Umang, Sandeep, Vashu ji, God bless you all. Thank you. क्या बात है, जोरदार तालियां. लेकिन इससे पहले ऐश्वर्या मैम आप जाएं. ऐश्वर्या मैम, हाय. इससे पहले आप जाएं, प्लीज. मनीष, संभल के. एक, प्लीज. मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ, मतलब आपने सरबजीत, ऐ दिल है मुश्किल. सर, मैं तो वर्सिटैलिटी की तारीफ कर रहा हूँ. अच्छा, क्या बात. मैं कुछ कहना चाह रहा था, आपकी परमिशन प्लीज. हाँ जी, प्लीज. आपने ऐ दिल है मुश्किल में जो शेर मारे हैं, ओए हाय, इफ यू डोंट माइंड, एक शेर मैं आपको अर्ज कर सकता हूँ. I'm sorry, Aishwarya. I apologize on his behavior. Abhishek, ladies and gentlemen, I'd like to do dialogue from Sarabjit. Yeah. Hot! अच्छा, वो कह रहे थे हार्ट, खुल के बोल. प्लीज, मैं आपके लिए जी सकता हूँ, आपके लिए मर सकता हूँ, आपके लिए कुछ भी कर सकता हूँ. अगर आप ना मानी तो ये फॉर्मूला किसी और पे भी अप्लाई कर सकता हूँ. ओहो मनीष, इतना गंदा शेर मारा है, शेरनी विधवा हो गई है. बाय द वे ऐश, आई हैव हर्ड कि आज आप शो के किसी होस्ट के साथ घर जाने वाली हैं. मैं गाड़ी निकालता हूँ. हाँ, तू गाड़ी निकाल, वो अपने पति के साथ घर जाएगी. गाड़ी, मैं ये कह रहा था, मैं भैया भाभी के लिए गाड़ी निकालता हूँ, इनको घर छोड़ के. आप इधर ही रहिए सर. आइए, नाक कटवाएगा. आइए, जोरदार तालियां मेरे भैया भाभी के. आप भी आ जाओ. आई लव यू भाभी, आई लव यू भैया. Thank you.
Time to honor the global icon, Priyanka Chopra. And to present this award, we would like to invite on stage Sridevi ji and Anirudh Dhoot.
Thank you, Sri Ma'am. Thank you, Dhoot Sir. Thanks, guys. This is a very special award, I guess. It is very difficult to leave your familiarity, your home, your country, be away, work somewhere else. It feels very new and it feels very alone. But the kind of love and support I have got from around the world, especially from my home, has been wonderful. So this award goes to everyone who supported all my outlandish ideas and all my outlandish behavior. Thank you so much for this. Agla award hai Reader's Choice Best Actor in a Supporting Role, male. And the nominees are... Rishi Kapoor, Kapoor and Sons. Rishi Kapoor, Sanam Re. Yani ke andar ke insaan ko chhule, usse pyar kehte hain. Shah Rukh Khan, Dear Zindagi. Amit Sud, Sultan. He will fight. Hamare paas 3 mahine hai, main isko taiyar karunga. We'll train him. Are loan ka installment dena tha, kahan se deta? Rajat Kapoor, Kapoor and Sons. Band karo ekdam. Bakwas band, pakad isko. Rajkumar Rao, Aligarh. Unke upar koi action nahi hua. Don't you think Professor Siraj ko phasaya ja raha hai? Purab Kohli, Airlift. Beti nahi hai. Iska bhi to kya saboot hai? Anupam Kher, MS Dhoni, The Untold Story. Tum kisi layak banoge? To present this award, we would like to invite on stage Ranbir Kapoor and Neetu Singh Kapoor. Good evening. Good evening, ladies and gentlemen. We are here to give the award for best actor in a supporting role. And I think it's a kamal ki baat hai, and it's really cool, mom, ki jo actor hai jo ye award jeet raha hai, jis film ke liye, us film ka naam hai Kapoor and Son. Ladies and gentlemen, put your hands together for my father, my hero, Rishi Kapoor. Thank you, Shakul. Thank you, all the people involved in Kapoor and Sons, jitne tamam actor the, unhone mere temperament ko bardasht kiya. Thank you very much. And I must take this occasion to thank Greg Canham, Logan Long, my makeup man, Pappu Godanbe, and the team of Dharma, the makeup artist. Thank you very much for helping me do the makeup for the film. Thank you, Stardust, Sansui Colors, all of you. And thank you, Kapoor and family, for this Kapoor and Sons. Thank you. Agla award hai Reader's Choice Best Actor in a Supporting Role, female ke liye. And the nominees are... Mohabbat karna hamare bas mein nahi hai. Aishwarya Rai Bachchan, Ae Dil Hai Mushkil. Par us mohabbat se dur chale jana. वो हमारे बस में। दिल्ली में जो हुआ उसे भूल जाओ फिरदौस। तबू, फितूर। वो खेल अब खत्म हुआ। पहले बहुत बुरा लगता था। शबाना आजमी, नीरजा। जान दे दी। एक बारी भी अपनी मामा का नहीं सोचा। साल से मैं अपने बिजनेस के लिए रत्ना पाठक शाह, कपूर एंड सन्स। क्या किया तुमने उसे? तुम्हारा बिजनेस तो ठप पड़ा हुआ है। अनु को क्या दिया तुमने? करीना कपूर खान, उड़ता पंजाब। सर का तरन तारण का पंजाब का है आइडिया आपको? रिचा चड्ढा, सरबजीत। उसकी बीवी बची है इतने सालों से सिर्फ भरोसे पे ही तो जी रही है। हक्का मिला हमें आज। To present this award, we would like to invite on stage Ramesh Sippy ji and Mr. Mukesh Mishra, GM Sales, Dabur India Limited. Good evening, everyone. Good evening, everybody. The winner of the Sansui Colors Stardust Award for Best Actor in a Supporting Role, female. And yes, it goes to Shabana Azmi.
Thank you so much, Sansui Colors, Stardust. Thank you, Atul, for making that first phone call. Thank you, Ram, for helping me inhabit that character. Thank you, everybody at Fox, and above all, the Bhanot family for trusting me with such a precious part of their mother. Thank you for allowing me to play Rama Bhanot. Thank you. Agla award hai Reader's Choice Best Actor or Actress in a Negative Role. And the nominees are Anurag Kashyap, Akira. और मेरा कंट्रोल टेस्ट करेगा कि ना हूं मैं हिंदुस्तान का ना पाकिस्तान का अक्षय खन्ना डिशूम जो प्लेयर गेम बदल पाए पड़ जाता हूं पीछे उसके जान का जिम सर्ब नीरजा नो अमरीकी आई डोंट नो सर हां आई डोंट नो सर नो अमरीकी अर्जुन बजवा रुस्तम गलत मैं तुम्हारे उस फौजी से बदला लेना चाहता था कबीर बेदी मोहिंजोदारो कौन जिएगा कौन मरेगा नील नितिन मुकेश वजीर कि मुकाबला बराबर वालों के साथ किया जाता है तभी खेल बनता है सुधीर बाबू बागी हमेशा ना मेरे मुकाबले का कोई था और ना ही कभी कोई होगा एंड टू प्रेजेंट दिस अवार्ड वी वुड लाइक टू इनवाइट ऑन स्टेज द रॉय ब्रदर्स रोहित रॉय एंड रौनक रॉय The award goes to Jim Sarb for Neerja, ladies and gentlemen. Hello. Thank you. Thank you, Sansui Colors Stardust Awards. For this, thank you to my family. Thank you to the people at Bling, Atul and Shanti. Yeah. Thank you to Ram. Thank you to Sonam for not getting me fired. Thank you. Congratulations. So Abhishek, hamari film mein ek bahut important cheez. ऑडियंस के जहन में छोड़कर जाती है यस yes. और वो क्या चीज है अभी बताते हैं अरे अब्दुल चाचा जरा आइए अब्दुल चाचा सीख कबाब हमारी फिल्में हमें सीख दे जाती है करेक्ट और फिल्म इंडस्ट्री सीख कबाब है बाप भाई दो सीख कबाब देना जी अभिषेक मुझे लगता है कि ऑडियंस को बात समझ में नहीं आ रही क्यों ना हम दो तीन एग्जांपल्स दें इनको ओह शो एग्जांपल्स लेट मी सी टाइगर श्रॉफ ने हमें ये सीख दी है कि अपने दो पैरों पे खड़े होना बहुत पुरानी बात है अगर लाइफ में आगे बढ़ना हो तो उंगलियों पे खड़े रहना पड़ेगा yes. अर्जुन कपूर ने ये सीख दी है कि हीरोइंस की उंगलियों पे तो बहुत नाच लिया क्यों ना उनकी हील पे भी नाच लिया जाए वाह रियली फनी अभिषेक तुम्हारी धूम की फ्रेंचाइज ने भी बहुत बड़ी सीख दी है धूम कैसे कि जितना लूटना है लूट लो जितना चोरी करना है चोरी कर लो पुलिस पकड़ने वाली है तुमको अब बात जो पर्सनल हो ही गई है मैं आप लोगों को बता दूं कि सरबजीत फिल्म ने भी हमें बहुत बड़ी सीख दी है सरबजीत फिल्म ने हमें क्या सीख दी है इतनी बड़ी सीख फैमिली जो दी हमें और कितने सीख चाहिए तुम्हें अच्छा आप जाइए चाची बुला रही है Agla award hai Stardust Editor's Choice Award for Filmmaker of the Year. To present this award, we would like to invite on stage Anil Kapoor and Shri Boni Kapoor. Mm-hmm.
Editor's Choice Filmmaker of the Year Award. It's Ram Madhwani for Neerja. And Aniruddh Roy Chaudhary for Pink. Thank you, Shujit. Thank you, Ronnie. Thank you, sir. Pranam. This award I want to dedicate to my mom, who left me 15 years back, and to all the women who inspired us to make this film, knowingly or unknowingly. Thank you so much. So, first to Sonam. Thank you so much. This is you were not acting, you were and you are Neerja. And to the entire team of Neerja, and to my wife Amita, who's always there as my anchor. Thank you so much. This is big. It's also really big for me to receive this from Anil Kapoor. So thank you so much. Agla award is Stardust Editor's Choice Award for Film of the Year. Ram and Atul, you'll have to be here all over again. Film of the Year, Neerja. Not bad for a debut production. Thank you to the Banot family for trusting us. They said, have you made a movie? We said, no. Has your director made a movie? I said, well, not a Hindi one. How do you plan to get the money? I said, we have no idea, but we'll make an honest film. Thank you to everybody who was with us on this journey of great honesty. Sonam, we love you. Thank you for saying yes. Congratulations, Atul. Congratulations, John. Agla Award has Stardust Editor's Choice Award for Performer of the Year, Female. To present this award, we would like to invite on stage Rekha Ji. And the winner is Stardust Editor's Choice, my choice too, Sonam Kapoor for Neerja. Thank you, Stardust and Colors, for this. And thank you, Rekha ma'am, for giving me the award. Swara Bhaskar, Radhika, and Tanishtha, they're very good friends of mine. And to be in the same category as them is amazing. And to win it for Neerja, who was a strong, amazing woman, is even more amazing. I don't think I'm a great actor, but the only... Thanks, Swara. But I just believe that if you work with a good director, and I think Ram's the best, he takes out the best from you. Every person, whether it was Shabana auntie, Tiku sir, this is yours. I don't think I deserve this at all. And I think I will just dedicate this to the Bhanots and to Bling and to Fox for making this film happen. And I love you, Atul, and I love you, my family. Mom and Dad, I love you. अब वक्त आ गया है उस पर्सनालिटी को आपके सामने लाने का, जिसने सालों से सैकड़ों दिलों की धड़कनों को अपने सुरीले अंदाज से धड़काया. द वन, द ओनली, द वुमन विद द गोल्डन वॉइस, द एवर यंग, द एवर ग्रीन, आशा भोसले जी. आशा जी की अदा, आशा जी का अंदाज दिलों को दे जाती थी एक सुरीला पैगाम. और अब अपने परफॉर्मेंस के थ्रू आशा जी को ट्रिब्यूट देने आ रही हैं जैकलीन फर्नांडिस. इन आँखों की मस्ती की
To honor Asha Ji with the Living Legend Award, may we invite on stage Jaya Bachchan Ji. नमस्कार. अभी गाड़ी में हम आ रहे थे तो रेडियो ऑन था, तो कुछ पुराने गाने आ रहे थे, तो अमित जी ने कहा ये आवाज़ें देखो, म्यूज़िक की ज़रूरत ही नहीं पड़ती है, वो क्वालिटी. मैं आज के कलाकारों के ऊपर कुछ नहीं कहना चाहती हूँ, वो भी बहुत अच्छा गाते हैं, मगर आपसे अच्छा नहीं. अभी किसके लिए गाऊं मैं? जान जान ढूंढती फिर वही हूँ तुम्हें रात दिन मैं यहाँ से वहाँ. कितना सुंदर आपने गाया था और कितनी छोटी सी थी आप. लंबे लंबे बाल चोटी लेके बहुत सुंदर. थैंक यू स्टारडस्ट ने मुझे ये जो अचीवमेंट अवार्ड दिया है. ये उनका कहना है कि आशा जी आपने जितना गाया और गाते जाइए, ये बढ़ावा देने के लिए मुझे उन्होंने दिया है. बहुत अच्छा लगता है जब हमें कोई बढ़ावा देता है. अभी थोड़े साल पहले मैं एक अवार्ड पढ़ रही थी लंदन में, उसमें लिखा था गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड, और उसमें लिखा था कि रिकॉर्डेड मोस्ट रिकॉर्डेड इन द स्टूडियो, स्टूडियो में जिसने रिकॉर्ड किया है वो सबसे ज़्यादा 11,000 से भी ऊपर गाने मैंने गाए हैं. 72 साल 72 ईयर्स मैं इस फिल्म इंडस्ट्री में हूँ, जब आप लोगों के जन्म भी नहीं हुए थे, छोटे छोटे थे, और अभी 83 में मुझे ये अवार्ड मिला है और मुझे बहुत खुशी है. आज इस उम्र में भी खड़ी हूँ और गाती हूँ. ये सब हिंदुस्तानी मेरे भाई बहनों का करिश्मा है. मैं उनको थैंक यू बोलूँगी जिन्होंने मुझे यहाँ तक आज तक सुना है. थैंक यू वेरी मच. सबसे मैं मेरे जवानों को भी बोलूंगी कि आप ऐसे ही डटे रहो और मैं आपके लिए गाती रहूंगी. जय हिंद. अभिषेक, इतना कुछ हो गया लेकिन अभी तक तो वो ट्रॉफी हाथ में नहीं आई है. लेकिन वैसे देखा जाए तो अगर हाथ में आ भी जाती है इतना भी डिजर्विंग नहीं लगता है यार. ऐसा कुछ करना चाहिए कि वो ट्रॉफी हमारे हाथ में आ जाए, यानी कुछ मेहनत वेहनत करके लेके आ सकते हैं. वी डिजर्व इट, वी डिजर्व इट, यस. लेकिन ये हो कैसे सकता है? अरे मैं बता सकती हूँ ये कैसे हो सकता है. ये आइए पारा जी, आइए. देखो मैं तुम दोनों में से किसी एक को स्टारडस की ट्रॉफी दिलवा सकती हूँ. Really? बात कर ली है, सेटिंग हो गई है ऑर्गेनाइजर से. Wow. कौन से कैटेगरी में? बेस्ट होस्ट ऑफ द इवनिंग की ट्रॉफी. Wow. नहीं, तुम दोनों में से सिर्फ एक को दिलवा सकती हूँ. What? लेकिन तुम ये डिसाइड कैसे कर पाओगी कि हम दोनों में से डिजर्विंग कौन? अरे उसका भी हल है मेरे पास. पारा, हम यहाँ के खेती बाड़ी करने आए, तुम हल लेके आ रही हो. तुम इतने गंदे पीजेस बोलोगे ना, वो ट्रॉफी पहले इसको दे दूंगी मैं. सॉरी. देखो तुम दोनों मेरे साथ Q&A खेलो. Okay. जो सही जवाब देगा he will be given the trophy. Done. All the best Ritesh. Good luck bro. Yep. All the best boys. Lovely. बजर लेके आओ. बारा ये कौन से बजर? सॉरी बजर के पैसे नहीं थे, ये बाहर ऑटो रिक्शा का दो भोपू लेके आए. एक भोपू आप रखो और एक भोपू तुम रखो जी.
हाँ दोनों पुई पुई करके जवाब देना. सवाल नंबर वन, आर यू रेडी? रेडी. रेडी. पुलिस को 100 के बदले 001 डायल किया तो कौन आएगा? रितेश. पुलिस ही आएगी, सिर्फ इस बार जीप रिवर्स में आएगी. वेल डन, वन पॉइंट. पीके में आमिर पीके था, दंगल में मोटा हो गया तो उनका नाम? खा पीके. वेल डन, वन पॉइंट फोर. अच्छा वीट को, वीट जिससे हम चपातियां मनाते हैं, okay. वीट को हिंदी में क्या बोलते हैं? गेहूं. गेहूं, लेकिन दोस्ताना फिर भी इसने की थी. इनकम टैक्स पर फिल्म बने तो सीक्वल का नाम क्या रहेगा? इनकम टैक्स रिटर्न. वेल डन अभिषेक, वेल डन. मुर्गा अगर पोलियो के टीके लगाए तो उसे क्या कहेंगे? रितेश. मुझे पता है, चिकन टिक्का. वाह रितेश, वाह क्या नॉलेज है. अब नेक्स्ट सवाल जी. लाइन मारने के तीन तरीके. मुझे पता है, पेन से, पेंसिल से या मार्कर से. ओहो वाह, ओके. फाइनली रिजल्ट्स मेरे पास हैं जी. द रिजल्ट है कि टाई हो गया है और टाई हो गया है. क्या हम दोनों को और मिलेगा? तुम दोनों को अवार्ड मिलेगा, लेकिन ट्रॉफियां खत्म हो गई हैं, इसलिए एक टाई तुम रखो और एक टाई तुम रखो. ये दो टाइज मिलेंगी. तुम्हारा टाई हुआ है ना, ये तो टाई टाई फिस है. क्योंकि इस लंगोट को भी मुझे कंठ में लगाना पड़ेगा. तुम लोगों को लगता है कि मेरे होते हुए बेस्ट होस्ट ऑफ द इवनिंग की ट्रॉफी तुम्हें मिलेगी. अब ये रोना बंद करो और जिसके पैसे मिले वो काम करने आओ. क्रैक करना बंद कर. ओके लेडीज एंड जेंटलमैन, this event is produced by Saffron Broadcast and Media Limited. This beautiful set is designed by Umang Kumar and executed by Blue Lotus Productions. This event is scripted, directed by Cineo Group of Companies. Moving on, agla award hai Stardust Editor's Choice Award for Performer of the Year, Male. And to present this award, we would like to invite on stage Aishwarya Rai Bachchan. And the award goes to Namaskar. Oh, Pratim this time. Much love, Baba. Of course, once again, but personally. All three were from me. Yeah, that was for you. तेरे को घर पे मिलता है ना? Sorry, Ash. Please. Yeah. Okay. So the award goes to Shah Rukh Khan for Fan. Thank you very much, Aishwarya. Thank you very much. And thank you, Abhishek, Ritesh, Farah. Congratulations, Shah Rukh. Ab to chup rahe, stage pe nahi hai. But thank you very much, all three of you, and the Sansui Stardust Awards and everybody else. Ye film bahut special thi. Sabne bahut mehnat se kaam kiya tha. Manish Sharma, Aditya Chopra, jitne bhi log the, visual effects wale, maine khud bhi. This is very special. It kind of encourages me and everybody involved with this film to do harder work and perhaps try and do something new in cinema just by the virtue of the position we are all in. So thank you so much, Stardust, once again. Thank you, the editors and viewers who chose this. This really is very encouraging. Thank you so much and God bless you all. Congratulations. अभिषेक को नहीं करना, उसको तो मिलता रहता है. यार तुम लोग मेरे पीछे क्यों पड़े हो? उसको मिलता है ना घर पे. And now, ladies and gentlemen, the time has come for another sparkling performance from the man जिसमें talent है भरपूर, जिसके acting के किस्से हैं मशहूर, जिसके लिए क्या मौका और क्या दस्तूर. Please welcome the one and only Ranbir Kapoor.
तू ही मेरी मंजिल, तेरे बिना गुजारा दिल है मुश्किल। तू मेरा खुदा, तू ही दुआ में शामिल, तेरे बिना गुजार यार, बुलाया सुन ले पुकार, बुलाया तू ही तो यार।
एकतरफा प्यार की ताकत ही कुछ और होती है। ये औरों के रिश्तों की तरह दो लोगों में नहीं बढ़ती। सिर्फ मेरा हक है उसमें, सिर्फ मेरा। अच्छा चलता हूँ दुआओं में याद रखना, मेरे जिक्र का जुबां पे स्वाद रखना। अच्छा चलता हूँ दुआओं में याद रखना, मेरे जिक्र का जुबां पे स्वाद रखना। दिल के संदूकों काम रखना, चिट्ठी तारों में भी मेरा तू सलाम रखना। अंधेरा तेरा मैंने ले लिया, मेरा उजला सितारा तेरे नाम किया। चन्ना मेरे आ मेरे आ, चन्ना मेरे आ मेरे आ, चन्ना मेरे आ मेरे आ मेरे आ। अगला अवार्ड है रीडर्स चॉइस बेस्ट एक्टर ऑफ द ईयर फीमेल एंड द नॉमिनीज आर सारी दुनिया तो आलिया भट्ट डियर जिंदगी। अगर किसी लड़की का एक से भी ज्यादा रिलेशनशिप हो देन खत्म। आलिया भट्ट उड़ता पंजाब, ये बेच दे ताज हटाया जाएगा। सोनम कपूर नीरजा रहेंगे और आपके साथ कोऑपरेट करेंगे, इनको तसल्ली मिलेगी तो आपका ही काम आसान जाएगा। जैकलीन फर्नांडिस डिशूम सिर्फ खुद के लिए। नो जैकलीन फर्नांडिस हाउसफुल 3 शादी नहीं। अनुष्का शर्मा सुल्तान उसे कहीं ज्यादा ताकत इनके बाजुओं में। अनुष्का शर्मा ए दिल है मुश्किल बॉयफ्रेंड्स ना फिल्मों की तरह होते हैं, कुछ टाइम पास तो कुछ ब्लॉकबस्टर्स। तापसी पन्नू पिंक तभी मैंने इसके सिर पे बॉटल देखी मारी सर। जैसे जैकलिन को हाउसफुल 3 के लिए नॉमिनेट किया और तुम दोनों साइलेंट प्रोटेस्ट। टू प्रेजेंट दिस अवार्ड वी वुड लाइक टू इनवाइट ऑन स्टेज आरएस खालसी डायरेक्टर मार्केटिंग मारुति सुजुकी लिमिटेड एंड राज नायक चीफ एग्जीक्यूटिव कलर। बेस्ट एक्टर ऑफ द ईयर फीमेल गोज टू Anushka Sharma for E Dil Hai Mushkil and Sultan. Good evening, everybody. Thank you, Stardust. Thank you, Colors, for this. You know, I really believe that you can't do anything without an opportunity. So I just want to thank the two of you, Karan and Ali and Adi, for giving me this opportunity and for taking me, you know, in these wonderful roles. So thank you so much. Thank you to my co-actors, Salman, Ranbir, Aishwarya, for the support. So thank you so much, guys. Thank you, everybody. And also to everyone who voted for me. Thanks a lot. Thank you. This is really special. Thank you.
Congratulations, Anushka. Thanks, huh? Congratulations. Agla award hai Reader's Choice Best Actor of the Year Male. And the nominees are Amitabh Bachchan, Pink. If a girl can drink wine with her, then she won't be able to sleep with her. Shah Rukh Khan, Fan. Fan. Ranbir Kapoor, Ae Dil Hai Mushkil. In my voice, there's a Muhammad Rafi Ji. This girl is a girl. Salman Khan, Sultan. Engineer ki engineer se. Se Parwan ki jodi. Parwan se badegi na. Asian Underground number 3. Shahid Kapoor, Urta Punjab. Arab, Thus. Akshay Kumar, Airlift. Ki hum Kuwaiti nahi, Hindustani. Saath hai, to kuch hai. Akshay Kumar, Rustam. Meri uniform meri aadat hai. मेरी बाकी अच्छी बुरी आदतों में से एक हम रेलवे सुशांत सिंह राजपूत एमएस धोनी द अनटोल्ड स्टोरी हमसे दोनों नहीं हो पाएंगे इसलिए हम डिसाइड किए हैं कि अभी अपना पूरा फोकस गेम पे डालें एंड टू प्रेजेंट दिस अवार्ड लेडीज एंड जेंटलमैन वी वुड लाइक टू इनवाइट बैक ऑन स्टेज आशा भोसले जी एंड सुधांशु भट्ट ग्रुप चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर वायकॉम 18 ये अवार्ड आज उस बड़े आदमी को दिया जा रहा है जिनका पहले पिक्चर का क्लैपिंग मैंने किया था और उन्होंने मेरे साथ एक गाना भी गाया था वो गाना आप भूले नहीं होंगे मैं याद दिला दूं प्लीज ला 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 दो लफ्जों की है दिल की कहानी या है मोहब्बत या है जवान द ग्रेट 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 अमिताभ बच्चन जी Thank you, Nari, for inviting me today. I was just thinking about the time when you came across to Jay and me many moons ago and said you wanted to start a magazine called Stardust. And look where we are today. Many congratulations to you. Thank you, Colors and Sansui, for this recognition. This film obviously needs a lot of appreciation for those who were behind it. Firstly, of course, Shujit Sargar and Tony for conceiving this this film, the issue has been very important to all of us, and it was a great joy and a pleasure and an innate honor to be associated with something as important as this in society. I want to thank the entire crew of Pink because they were responsible for the reason why I'm standing here today. I want to dedicate this award to those three ladies and those four wonderful gentlemen that were with me in the film. Thank you so much. Agla award hai Reader's Choice Best Director of the Year. And the nominees are Karan Johar, Ae Dil Hai Mushkil. But, us chante ko ish kehte. Anirudh Roy Chaudhary, Ping. Abhishek Chaubey, Urta Punjab. Salah, achha time khojte khojte to hi haal ho gaya. Ali Abbas Zafar, Sultan. शकुन बत्रा कपूर एंड सन्स क्यों जानवरों की तरह बिहेव करना जरूरी है क्या आप मेरी गलती है मां सबको वैसे कोइंसिडेंस था हां अजय देवगन शिवाय नीरज पांडे एमएस धोनी द अनटोल्ड स्टोरी अगर उधर खड़कपुर में जॉब का सिक्योरिटी में फंस गए ना होता तो हम आगे कुछ नहीं कर पाएंगे राम माधवानी नीरजा एंड टू प्रेजेंट दिस अवार्ड We would like to invite on stage Shah Rukh Khan and Julia Buntur. Good evening once more and
Good evening. Yes, let's hear it for Yulia Vantur once, please, ladies and gentlemen. Thank you very much. And Shah Rukh Khan. Thank you. I just want to ask, so has it been difficult for you to speak in Hindi being a foreigner? Excuse me? Main foreigner nahi hoon. Main foreignari hoon. Oh my God, foreignari? What is foreignari? Foreigner, nar yana larka. Foreignari, nari yana larki. Oh, you live and learn. To us sab se, main foreigner nahi hoon. Main foreignari hoon. But tell me, Yulia, aap yahan par aayin, Romania se aake itni ruhani Hindi mein baat cheet kar rahi hain, foreignari, aisa sab bol rahi hain. तो आपने इतनी अच्छी हिंदी कैसे बोलती हो? मूस है। ऑलराइट यार शुंदर बात है ओके। एक्चुअली पांच सालों से मैं इंडिया आती जाती रही हूँ और सबसे पहले मैंने गाली सीखी है और गाली नहीं देना ये तेरी वेरी नहीं फिर गाना कौन सा तेरी मेरी मेरी तेरी प्रेम कहानी है मुश्किल मेरे को ऐसा लगा वो तेरी मेरी मेरी ऐसी गाली वाली होगी तुम Tell me more about yourself. What do you do? We heard you sing already. Well, I love music. बचपन से मैं गाती थी और आज मेरा वो शौक प्रोफेशन मैं बदल गया Fantastic. Can you say this in Hindi so sweetly? Everybody, give it a round, big round of applause here. So nice Thank to speak you. To you. Achha, tell me Shukriya. Something. Are Bollywood stars famous back home in Romania? Ji haan. Kaun? Raj Kapoor ji. Okay. And? Mithun ji. Okay. And? And? Maybe? Come on. Okay. Think, yeah. Maybe. Abhi vaha famous ho. Ladies and gentlemen, please a round of applause for Shah Rukh Khan ji. Mera to theek hai, ye batao. Log Salman Khan ko jante hain Romania mein? Aap jaane lage. Meri pehle se chal rahi thi, ab usko jaane lage. Dekhiye aap. Aapne meri हिंदी सुन ली आप रोमेनियन बोलेंगे मैं चैंपियन रोमेनियन हूँ मैं हाँ हाँ मैं बहुत अच्छी आई स्पीक अमेजिंग रोमेनियन बोलिए यार लाइक अमित जी सेड आई कैन टॉक रोमेनियन आई कैन वॉक रोमेनियन बिकॉज़ रोमेनियन इज़ अ वेरी फनी लैंग्वेज मैं बताता हूँ तुमको एकदम हाँ बोले बोले डोंथ्रा अंडर एस्टिमेट्रा द पावर थ्रा ऑफ द कॉमन थ्रा मान क्योंकि फॉर्ट बीन एक्स्ट्राऑर्डिनर द बीन कोस्टरा अद्रबे मात्री ने गाते दकरतरा पत्रा बस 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 पासी पासी कर कहतरा आई थिंक जो कम करने आए हैं वो कर लेते हैं लेट्स गो ऑन विद आवर वर्क एब्सोल्युटली वी हैव टू अनाउंस द बेस्ट डायरेक्टर फॉर 2016 एंड द विनर इज करण जौहर Karan Johar for Ae Dil Hai Mushkil. Congratulations. Mubarak ho. Thank you. Thank you, bhai. Thank you very much. Thank you, my dear. You speak phenomenal Hindi. Congratulations. Thank you, all three of you. You three are doing a phenomenal job. Farah, you look very slim tonight. I can't tell you what how amazing this feels just to receive this award from Shah Rukh. It's phenomenal. Our journey has been, I think, already more memorable than most journeys have been in cinema. And so receiving this award from him meant the most to me. Ae Dil Hai Mushkil is an exceptionally personal film. So for all people who have unrequited love in their lives, this film is a note to them. And I wish you love, and I wish love comes your way. This wouldn't be possible without the entire team, every member of the cast, the crew, everyone at Dharma Productions. This is truly special. This film is special. And I want to thank everyone at Colors and Stardust
for this honor that you've bestowed on the film and me. Thank you very much. Have a good evening. Thank you. Agla award hai Reader's Choice Best Film of the Year and the nominees are ये लड़की है सुल्तान जैसे डॉक्टर की शादी डॉक्टर से हो जाए इंजीनियर की इंजीनियर से परवान की जोड़ी परवान से बढ़ेगी किसको अच्छा लगता है सर कोई इस तरीके से छुए जबरदस्ती लेट्स जस्ट लीव एयरलिफ्ट मुझे भी यहाँ से निकलना है लेकिन इन सब के लिए अरेंजमेंट करने के बाद MS धोनी द अनटोल्ड स्टोरी उधर खड़गपुर में जॉब का सिक्योरिटी में फंस गए ना पापा तो हम आगे कुछ नहीं कर पाए कपूर एंड सन तो मुझे ताने के मारते हो हमेशा बच्चों के साथ रिएक्ट करता है शट अप राहुल यू शट अप ए दिल है मुश्किल प्यार में जुनून है दोस्ती में सुकून है मैं कभी नहीं चाहते कि हम दोनों के बीच जो सुकून है चला जाए रुस्तम तुम्हारा और सिर्फ तुम्हारा विक्रम एंड टू प्रेजेंट दिस अवार्ड वी वुड लाइक टू इनवाइट ऑन स्टेज मिस्टर राज कुमार धूत एंड मिस्टर सुभाष पाई Good evening, best film of the year. और उस फिल्म का नाम है सुल्तान डायरेक्टर अली जफर और सुल्तान Congratulations. Thank you very much. Congratulations. Well deserved. Thank you, Stardust, for this. Actually, this is Aditya Chopra's award. I'm just taking it on his behalf. I'd like to special mention Mr. Salman Khan. I think he kind of put in a lot of hard work into this film, and that really shows. So, this is for him. This is for Anushka. She's already got an award. And every technician on my team, I think they all did a fabulous job because it's a teamwork. But in the end, I think this year has been the year of the women. I really want to dedicate this award to Sakshi Malik and PV Sindhu. They're the girls who got us glory at the Olympics. They're the girl who truly believe. Thank you. पता है आप सबको रईस फिल्म का एक डायलॉग बहुत फेमस हो गया है मशहूर हो गया आ रहा हूं मैं लगता है वो डायलॉग फिल्म रईस के लिए नहीं बल्कि सैंसवी स्टारडस्ट अवार्ड्स के लिए लिखा गया था यस लेडीज एंड जेंटलमैन स्पेशली द लेडीज प्रतीक्षा खत्म रब होगा जलसा क्योंकि सबकी मन्नत पूरी करने आ रहे हैं द वन द ओनली शाहरुख खान तेरा फैन हो गया और तुझे देख के दिल में टैंक लड़ान हो गया
Thank you, everyone. Thank you very much. A very, very good evening to you. And I start off by saying, Shokh hiyon mein doobi ye adaein, chehre se jhalki hui hain, zulf ki ghani ghani ghatayein, shaan se dhalki hui hain. Aanchal jaise lehrata badal, bahon mein bhari hai jaise chandni, roop ki chandni. आज इन्हीं हसीनाओं के नाम उनके सबसे बड़े फैन यानी मेरा सलाम. जी हाँ, आज की शाम मेरी कुछ प्रिटी वुमनियों के नाम. ये काली काली आँखें, ये गोरे गोरे गाल, ये तीखी तीखी नजरें, ये हिरनी जैसी चाल. ये काली काली आँखें, ये गोरे गोरे गाल, ये तीखी तीखी नजरें, ये हिरनी जैसी चाल. ये काली काली आँखें, ये गोरे गोरे गाल, ये तीखी तीखी नजरें, ये हिरनी जैसी चाल. गले से लगाया है
Thank you very much, ladies and gentlemen, for coming. Shubh Ratri, Shabba Khair. Have a very good night. God bless.